अगले कॉलर हैं महबूब महाराष्ट्र से हमारे साथ। स्वागत है आपका। हाँ, हकीम साहब से बात कर। जी आपको सुन जी रहे हैं वो। महबूब भाई बताइए क्या सवाल है। पहले तुम्हारे को मेरा सलाम पेश करता पहले। वालेकुम सलाम। अरे मैं कई दिनों से तुमको फोन लगाने की कोशिश कर रहा। जी अच्छा हाँ, तुम्हारी किताब भी बुलाया मैंने, बहुत बढ़िया किताब लिख कर भी रखा। अच्छा तुम्हारी बता। मेरी किताब आपने ली है, खरीदी है। हाँ, एक किताब बुलाया ऑनलाइन से। अच्छा अच्छा अच्छा, बहुत शुक्रिया। आप बताइए क्या सवाल है आपका। ये मेरे को माजून आर केयर के बारे में मालूम करना था। अच्छा, माजून आर केयर हाँ इम्यूनिटी यानी क़ुव्वत मुदाफ़ियत हम लोग हाँ कहते हैं, या रोग प्रतिरोधक ताकत को बढ़ाती है। खांसी, नज़ला, ज़ुकाम ऐसे मर्ज़ों में 5-6 महीने अगर ली जाए, या किसी के इम्यूनिटी कम हो तो वो अगर इसको इस्तेमाल करे, जो जैसे कि आजकल ज़रूरत है, हर शख्स को इम्यूनिटी की ज़रूरत है, यानी बीमारी से लड़ने वाली ताकत की। तो ये इम्यूनिटी की दवा है और ये बहुत कामयाब और बहुत मशहूर है। काफ़ी इसका डिमांड रहती है और आम आदमी भी इसे खा सकते हैं आजकल, अगर उनको अपने आप को अंदर से सैनिटाइज रखना है। जब तक यहाँ हिंदुस्तान का माहौल बीमारियों से पाक ना हो जाए, जब तक हर उस शख्स को जिसको ऊपर वाले ने पैसे वाला बनाया है, इसे ज़रूर खानी चाहिए।